नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मेरा आज का नेक्स्ट वीडियो ये है साउंड ऑफ वेरियस ऑब्जेक्ट्स। आज का वीडियो क्या है? साउंड्स ऑफ वेरियस ऑब्जेक्ट्स। कि कौन सा ऑब्जेक्ट लाइक ड्रम, बेजल्स, गन्स, ये सब इनकी आवाज़ कैसे निकलती है, उसको क्या बोलते हैं, क्या साउंड करते हैं ये लोग। तो इनकी क्या देखेंगे हम? साउंड्स ऑफ वेरियस ऑब्जेक्ट्स। लाइक बीटिंग ऑफ ड्रम्स। ड्रम्स को हम बजाते तो क्या बोलते हैं? बीटिंग। उसमें से आवाज़ जो निकल रही है उसको बोल रहे हैं बीटिंग ऑफ ड्रम्स। The blowing bezels, the blowing bezels, the booming of guns, the buzzing of the telephone. Means telephone की जो आवाज़ है उसको क्या बोल रहे हैं हम? buzzing, buzzing होना मतलब buzzing. The babbling of streams, the clanking of chains, the crackling of fire, the chattering of teeth. जो हम ऐसे करते ना दांतों को कट कट, उसे बोलते चैटरिंग ऑफ टीथ। द क्रैकिंग ऑफ डोर्स और शूज। द हाउलिंग ऑफ विंड, द हाउलिंग ऑफ विंड, जो हवा जो चल रही है वो जो साउंड आती है उसमें से वो क्या है? हाउलिंग। वंस अगेन रिपीट। द बीटिंग ऑफ ड्रम्स, द blowing of whistles, the booming of guns, the buzzing of the telephone, the babbling of streams, the clanking of chains, the crackling of fire, the chattering of teeth, the cracking of doors or shoes, the howling of wind. Next, the jingling of coins, the pattering of rain, the ringing of bells, the rustling of leaves. पत्तियों की जो कड़कड़ाहट, जो पत्तियां जैसे सूखी होती हैं उन्हें अगर हाथों से वो करें, क्रश करें तो कैसी आवाज़ आएगी, उसको क्या बोलते हैं? द रस्टलिंग ऑफ लीव्स, द रम्बलिंग ऑफ ट्रेन, द रोरिंग और विस्लिंग ऑफ द रेलवे इंजन, द रस्टलिंग ऑफ सिल्क। सिल्क को जब हाथ में, सिल्क का कपड़ा या कोई चीज़ लेते हैं हाथ में तो जो एक आवाज़ क्रिएट करता है वो, उसको कहते हैं रेस्लिंग ऑफ सिल्क। लेकिन जो आवाज़ आती है उसको बोलते हैं स्क्रूप। द थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स, बादलों का गड़गड़ाना, द थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स, द टूटिंग ऑफ हॉर्न्स, द जूमिंग ऑफ एयरप्लेन्स, द जूमिंग ऑफ एयरप्लेन्स। अगेन द जिंगलिंग ऑफ कॉइन्स, यानी कि कॉइन्स का खनखनाना, जिंगलिंग कहते हैं उसे। द पैटरिंग ऑफ रेन, बारिश का गिरना। द रिंगिंग ऑफ बेल्स, द रस्टलिंग ऑफ लीव्स, द रम्बलिंग ऑफ ट्रेन, द रोरिंग ऑफ और रस्लिंग ऑफ, द रोरिंग और विस्लिंग ऑफ द रेलवे इंजन, द रस्लिंग ऑफ सिल्क, द थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स, द टूटिंग ऑफ हॉर्न्स, द जूमिंग ऑफ एयरप्लेन्स। ये क्या किया आज हमने? साउंड्स ऑफ वेरियस ऑब्जेक्ट्स, कि कौन सा ऑब्जेक्ट कैसी साउंड निकालता है। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।